तो बच्चों आज हम जहाज पे सैर करेंगे। तो बताओ दोस्तों, कैसा लग रहा हूँ मैं? प्यारा हूँ ना मैं? तो अब हम उड़ने के लिए तैयार हैं। वाओ, काफी मजा आ रहा है दोस्तों। हाँ, हमें भी मजा आ रहा है। हाँ तो दोस्तों, आपको मजा आया? वाह, हमने तो बहुत एंजॉय किया।